बात करते हैं 5 विकारों में से सबसे महत्वपूर्ण विकार की, जो जीवन के अंत तक आपका पीछा करता है और जिससे आपकी सारी उम्र तृप्ति नहीं होती। वह कभी विकार मरता भी नहीं है, चाहे वो शारीरिक हो, चाहे आपके मन पर उसकी छाप हो, वह लगी रहती है। वह सिर्फ इकलौता विकार है काम का। काम में कभी किसी की पूर्णता से तृप्ति नहीं होती। तृप्ति बढ़ती ही रहती है, सारी उम्र बढ़ती रहती है। अगर शरीर से तृप्ति ना हो तो मन तृप्त होने के लिए बारंबार उसी ओर जाता रहता है। काम की तृप्ति सारे जीवन में हो नहीं पाती, यह कभी नहीं मरता। और कितने ही लोग इस पर खुलकर बात नहीं करते, तो इसलिए इस पर बात करना अनिवार्य है। जो काम है इसको हठपूर्वक रोकना नहीं चाहिए, क्योंकि यह कभी मरता नहीं है। इसलिए इसको रोकने की बजाय इसको दिशा देना अनिवार्य है। जो इसको दिशा दे देते हैं वह इससे पार पा जाते हैं। आध्यात्मिक क्षेत्र में जो योगी जन है वह भी बारंबार इससे नीचे गिरते हैं। इसलिए इस पर बात करना अनिवार्य है। स्त्री और पुरुष इस काम वासना को तृप्त करने के लिए संभोग की प्रक्रिया करते हैं, लेकिन थोड़ी सी विधि अगर अपना ली जाए, वह विधि से हम इसका पार पा सकते हैं। और वह विधि है कि जो भी गृहस्थ आश्रम में स्त्री और पुरुष संभोग करते हैं, अंतिम समय में जब वीर्य बाहर निकलने का समय आता है, अंतिम के कुछ क्षण, वह अगर अपने ध्यान को उस जगह से हटाकर परमात्मा के चरणों में या नाम जाप में एकाग्र कर ले, और इसी अभ्यास को अगर वह अपने जीवन में दोहराता है, तब वह इसका पार पा सकता है। क्योंकि काम एक ऐसी ऊर्जा है जिसका दमन नहीं किया जा सकता, इसको मारा नहीं जा सकता। इसीलिए इसको दिशा देना बहुत ही जरूरी है। और दिशा जो है वह काम की ऊर्जा को नाम की ऊर्जा में रूपांतरित करना बहुत ही जरूरी है। परमात्मा के चरणों में लगाना बहुत ही जरूरी है। यही इकलौता एकमात्र उपाय है इससे पार पाने का। वही भोगने से ही इसका उपाय है, और भोगने से ही जो भोगने का तल है वहीं से ऊर्जा को रूपांतरित करने का उपाय है। अगर आप इसमें सफल हो जाते हो उसी अंतिम समय के कुछ क्षणों में, तो भाई आप उसका पार पा सकते हैं। वरना ये आपको सारा जीवन गिराता रहेगा और आप गिरते रहोगे।